मैं आया हूँ, पर कोई दिक्कत की बात नहीं, क्योंकि ना उसमें मिलन है ना जुदाई है, ना ही वफा है और ना ही बेवफा। तो हम लड़कों की एक खास आदत होती है, जब हम किसी को पसंद करते हैं, पहली नजर का प्यार खासकर, कि लड़की को बस देखा पसंद कर दिया, अभी लड़की को हमने बताया नहीं कि हमें पसंद आ गई, वो आपकी क्या आगे क्या होना कुछ पता नहीं है, लेकिन बस उसको एक नजर देखते ही हमने पूरे जीवन की रूपरेखा तैयार की। तो ख्याली पुलाव है, और दो लाइनें पहले कहना चाहूंगा कि हम लड़के आप सभी की तरफ से, कि हम लड़के जब मोहब्बत में होते हैं, हम लड़के जब मोहब्बत में होते हैं तो इंडिया अमेरिका लंदन की नहीं बड़ी दूर की सोचते हैं। हम लड़के जब मोहब्बत में होते हैं तो इंडिया अमेरिका लंदन की नहीं बड़ी दूर की सोचते हैं, पांव का पायल कान का झुमका हाथ का कंगन नहीं सीधा सिंदूर की सोचते हैं। तो आज मैं जो कविता आपको सुनाने वाला, उसका शीर्षक मैंने रखा है चुटकी भर सिंदूर। तो शुरू करता हूँ कि जब हमने पसंद तो कर लिया उन्हें और अपने पूरे दिल की हवेली उनके नाम कर दी, तो थोड़ी सी ख्वाहिश होती है कि क्यों ना उनके दिल में एक आध 4x4 का रूम हमें भी मिल जाए। तो उनके दिल में, उनके मन की बगिया में हम अपनी चाहत का फूल खिलाना चाहते। तो दो लाइनें हैं उसपे कि तेरे मन की बगिया में अपनी चाहत के फूल, तेरे मन की बगिया में अपनी चाहत के फूल खिला के, दिल में तेरे अपनी तस्वीर बना के, तुझको अपनी तकदीर बना के ले आऊंगा एक दिन तुमको चुटकी भर से। और उनके मन की बगिया में अगर हमें फूल खिलाना है तो हम पहला रास्ता जो अपनाते हैं वो होती है उनकी आंखें। फायदा ये होता है कि हम दूर से कम्युनिकेशन कर सकते हैं और हाथ हाई कंप्यूटर नहीं। तो उसपे दो लाइनें हैं, और साथ में हमें डर रहता है कि वो लड़की मुझे पसंद तो आ गई, ऐसा ना हो कि कोई दूसरा उसे पहले मुझसे छीन ले जाए। तो उसपे दो लाइनें हैं कि नजर से तेरी नजर मिला के औरों की नजरों से बचा, नजर से तेरी नजर मिला के औरों की नजरों से बचा के, आंख का तेरे काजल चुरा के और प्रेम का दीप जला के ले आऊंगा एक दिन तुमको चुटकी भर सिंदूर। हमें इसको और गीत गजलों से मोहब्बत ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता। तो हमें लगने लगता है कि जो गीत गजल शेर शायरी बनी वो सब मेरे लिए ही बनी। जैसे गाना शुरुआत में खासकर लोग गुनगुनाते हैं, तुझे ना देखूं तो चैन मुझे आता नहीं, कहीं मुझे प्यार हुआ तो, प्यार नहीं भी हुआ रहता तो भी गाना सुनने के बाद प्यार हो जाता। तो उसमें लिखा कि गीत गजल संगीत सुना के तुमको मन का मीत, गीत गजल संगीत सुना के तुमको मन का मीत बना के, खुद को तेरा मनजीत बना के, तुमको अपनी जीत बना के ले आऊंगा एक दिन तुमको चुटकी भर से। आजकल मोहब्बत में लोग कस्मे वादे तो बहुत बड़े बड़े लंबे लंबे चौड़े चौड़े कर लेते, पर वो वादे कस्मे कब टूट जाए किस से टूट जाए कोई भरोसा नहीं। पर अभी एक जैसा मैंने बताया ख्याली पुलाव है तो अच्छा ही सोचते हैं उसमें। तो उसपे दो लाइन है कि बहला फुसला और नहीं भगा के, बहला फुसला और नहीं भगा के घर तेरे बारात, बहला फुसला और नहीं भगा के घर तेरे बारात मिला के, सारे वादे कस्मे निभा के गले में मंगलसूत्र पहना के ले आऊंगा एक दिन तुमको चुटकी भर सिंदूर। बहुत बहुत शुक्रिया। अब जब शादी हो गई तो दो लाइनें थोड़ा शादी की बात है, रोमांस की बात है। एक उनको छूने का, उनके स्पर्श का अनछुआ एहसास, ख्याली चल रहा है
तो उसके दो लाइन है, आप लोग गौर फरमाएगा आप लोग को अच्छा लगेगा कि तंग करूंगा तुमको सारी सारी रात जगा, तंग करूंगा तुमको सारी सारी रात जगा के, और पढ़ूंगा तेरे दिल की धड़कन मैं स्टेथोस्कोप लगा के, ले आऊंगा एक दिन तुमको चुटकी भर से। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।